छतरपुर में स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर बागेश्वर धाम में राष्ट्रभक्ति का नजारा दिखाई दिया। पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के नेतृत्व में धाम परिसर में भव्य तिरंगा यात्रा निकाली गई। बागेश्वर धाम पावन तीर्थ पर एक अभूतपूर्व नजारा देखने को मिला। देश के प्रति, राष्ट्र के तिरंगा के प्रति सहृदय सम्मान जो लोगों के दिलों में है, जो अपने भारत माता के प्रति लाड़ प्यार स्नेह और ममत्व है, वो आज तिरंगा यात्रा जो पावन तीर्थ बागेश्वर धाम पर निकाली गई, उसमें इंद्र देवता भी भारत माता के प्रति, राष्ट्र प्रेम की प्रति आस्था को नहीं रोक पाए, प्रेम को नहीं रोक पाए, और सबकी जवानों पर एक ही गीत था, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा हमारा, सारे जहां से अच्छा।